हेलो दोस्तों, एस के इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज ये एम्पलीफायर आया है, हम इसको रिपेयर करेंगे। इसमें समस्या है कि एक साइड पर मंदी आ रही है तेज, एक साइड पर नॉर्मल आ रही है, नॉर्मल भी आ रही है तो कंट्रोल नहीं हो पा रही है। यही समस्या उससे एम्पलीफायर में कहाँ पे आई है, क्या क्या चीज़ चेक करनी है आपको, क्या क्या चीज़ रिप्लेस करनी है क्या नहीं, सब कुछ वीडियो में बताएंगे दोस्तों। दोस्तों एम्पलीफायर होकर तो जाएगा ही ठीक, कुछ भी हो रहा समस्या। तो यार ट्रांजिस्टर का है 3055 वाला। तो इसमें यही समस्या है, एक साइड पे मंदी आ रही है बहुत ही और एक साइड पे नॉर्मली आ रही है, वो भी कंट्रोल नहीं हो पा रही। वो भी कभी कदाक आ जाती है, चली जाती है। दोस्तों ये फ़ॉल्ट बहुत ही कॉमन होता जा रहा है 3055 वाले एम्पलीफायर में। और ये फ़ॉल्ट उनमें आता है जो काफ़ी पुराने हो जाते हैं एम्पलीफायर। देखिए मैंने मेन बोर्ड में कनेक्ट किया, ओह ये चमक गया, क्या बात है, चमक चमक दमक लाइट लगा रखी है कस्टमर ने। चलो जो भी है देखते हैं, ठीक तो होके जाएगा ये। आज यहाँ पे इसकी चड्डी उतार देंगे, हम इसे पूरा ठीक ही करेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे आरसी सॉकेट में हम लीड लगाएंगे। अभी यहाँ पे इसकी सबसे लास्ट वाली में और सबसे फर्स्ट वाली में, ठीक है। और अब मैं आपको इसको पहले चला के दिखाऊंगा। पहले दोस्तों मैं इसको स्टार्टिंग करके दिखाऊंगा, क्योंकि दोस्तों मैं बिल्कुल रियल वीडियो बनाता हूँ आपके लिए। जो प्रॉब्लम आपके सामने होगी और जो भी समस्या है और जो भी समाधान है सब आपके सामने। दोस्तों वीडियो थोड़ी मेरी लंबी तो होती है पर लेकिन मैं बिल्कुल जीरो से लेकर एंड तक समझाता हूँ, क्योंकि दोस्तों कुछ सीखना है तो समय लगता है। ऐसे नहीं है कि 10-5 मिनट में आप वीडियो देखिए अब सीख के चले गए। कंप्लीट वीडियो देखा करो, समझ जाओगे सब। देखिए एक तरफ में नॉइस आ रही है इस तरह से, और मैं यहाँ पे अभी पहले सॉन्ग प्ले करके दूँगा। देखिए वॉल्यूम बिल्कुल जीरो है इस समय, फिर भी यहाँ पे हमारा वॉल्यूम इसमें हमिंग आ रही है इस तरह से हाथ लगाने पे। इसमें वॉल्यूम बिल्कुल जीरो होने के बावजूद भी। और एक साइड पर भी चेक करें। देखिए पहले दोस्तों मैं कोई सॉन्ग प्ले कर, मतलब इसमें साउंड प्ले करता हूँ। और मैंने यहाँ पे आरसी सॉकेट लगाया लीड में, और ये हमारा गाना प्ले, ठीक है। देखिए फुल में वॉल्यूम मंदी तेज भी कर रहा हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। ये कंडीशन है इसकी सबसे पहली तो। जो ये यहाँ पे हमारा सेलेक्टर सॉकेट है, जो मतलब डीवीडी ऑफ और तुम्हारा यूएसबी पे करता है, ये इससे भी कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ रहा है। देखिए अगर बीच वाले को मैं दबा रहा हूँ टाइट वाइट तो उससे थोड़ा बहुत मंदा तेज हो रहा है, तो ये कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो देखेंगे दोस्तों इसमें कहाँ पे ऐसी समस्या। पहले फॉल्ट दिखाना दोस्तों आपके लिए ये ज़रूरी है कि फॉल्ट तो दिखाया नहीं, सीधा आपने काम कर दिया। तो मैं आपको फॉल्ट दिखाना चाहता हूँ। देखिए तो मैंने दूसरी साइड बदल दी इसकी। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दूसरी साइड पे तो बिल्कुल ही नाम मात्र के बराबर साउंड है इसमें। देखिए मैंने दूसरी साइड बदल दी इसकी, सब मतलब पास वाली साइड लगाई है, सब पहले परली तरफ लगी थी, मतलब दूसरी साइड लग रही थी राइट साइड पे, मैंने लेफ़्ट साइड पे लगाई है। देखिए वॉल्यूम बंद भी कर रहा हूँ, तेज़ भी कर रहा हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ा और बहुत ही धीमा साउंड आ रहा है। ये एक साइड पे चलो जब भी ठीक है, पर लेकिन वो कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, वो भी रिपेयर करेंगे। देखिए सबसे पहले मल्टीमीटर लीजिए और मल्टीमीटर को AC 200 वोल्ट पे सेट कर दीजिए, ठीक है। 200 वोल्ट सेट करने पे जो हमारी ऑडियो आ रही है, देखिए इस वाली तरफ दोस्तों डाउन है। देखिए जिस तरफ आपकी यहाँ पे नहीं आ रही है बहुत ही, या जिस तरफ ठीक आ रही है उस तरफ ले लीजिए। तो और गाना प्ले करके रखिए या सॉन्ग प्ले करके रखिए। देखिए उस तरफ कितनी वोल्टेज अप डाउन हो रही है ये देखना। देखिए 1.34 वो तो गाने के अनुसार अप डाउन होगी, क्योंकि जैसी बेस टेबल आएगी उसके हिसाब से वोल्टेज मंदी तेज होगी। और फिर इसी साइड पे चेक करते हैं दूसरी पे, तो दूसरी साइड पे भी हमारी बराबर आनी चाहिए। तो दोस्तों देखिए 0-0 आ रही है, जबकि मैंने प्रोब बिल्कुल सेट लगा रखी है जहाँ पे तार लगने हैं। 0-0 आ रही है क्योंकि बहुत ही कम आवाज़ आ रही है, बहुत कम आवाज़ पे ये वोल्टेज नहीं उठाएगा। क्योंकि दोस्तों दोनों साइड पे बराबर बराबर वोल्टेज आनी चाहिए AC की। AC लाइन पे दोस्तों DC नहीं होती। DC जब होती है जब ख़राब हो जाता है एम्पलीफायर। 3055 वाले में AC आती है 200 वोल्ट्स पे सेट करके। आप इस तरह से मीटर को लगा के देखिए कि जब आपका सॉन्ग प्ले हो इस तरह से, ठीक है ना, तो दोनों बराबर साइड में बराबर बराबर वोल्टेज अप डाउन करती हुई मिलेंगी। तो समझ जाइए दोनों साइड ओके है। अब जब एक साइड पे आपको मंदी एक साइड पे तेज़ मिल रही है तो सीधा सी बात है आपके कॉलम भी मंदी तेज़ ही बजेगी। अब यहाँ पे देखिए ये वाली कॉलम में लगा रहा हूँ यहाँ पे, तो फुल्ली साउंड आता है यहाँ पे, मतलब सही आ रहा है, ठीक है। एक साइड पे, इस साइड पे लगाता हूँ तो बिल्कुल जीरो भी हो जाता है बिल्कुल, और बिल्कुल कभी कभार आता है तो बिल्कुल कम भी आता है। तो ये समस्या दोस्तों एम्पलीफायर के हमारे बोर्ड की फॉल्ट नहीं है, ये बोर्ड का फॉल्ट ही हमारा नहीं होता। अभी मैं समझाऊंगा कहाँ पे फॉल्ट आता है ये। तो फॉल्ट को फाइंड करने का तो तरीका दोस्तों ये है
कि पता कैसे लगाएंगे कि बराबर या कम बढ़ती है, तो इस तरह से, ठीक है ना, वोल्टेज चेक करके दोनों साइड पे वोल्टेज अप डाउन बराबर होनी चाहिए। जैसे कि मतलब 1 से 2 के बीच में हो रही है, तो इसमें भी 1 से 2 के बीच में होनी चाहिए दूसरे साइड पे भी, ठीक है। दोस्तों कैमरा सेट करता हूँ, ज़रा इसे खोल के देखते हैं, ओपन करके देखते हैं इसमें ऐसी कहाँ पे समस्या आई है। दोस्तों हमारे चैनल पर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, आपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आपको रोज़ इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड काम सीखने को बहुत अच्छे से मिलेगा। हमारे पास रोज़ ना कुछ आता रहता है रिपेयर करने के लिए, हम भी आपके लिए वीडियो बनाते रहते हैं। कमेंट भी काफ़ी आ रही थी इस वीडियो की कि सर जी एक ऐसी वीडियो बनाओ जो 53 वाला बोर्ड होता है। हमारे समझ में नहीं आ रहा, एक तरफ मंदी आ रही है, एक तरफ आवाज़ तेज़ आ रही है, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करें। बोर्ड में सब चीज़ ओके है, जब बोर्ड का फॉल्ट ही नहीं है तो बोर्ड तो ओके होगा ही, सीधी सी बात है। सब कुछ बदल दिया, क्योंकि मैं बताऊँगा कहाँ फॉल्ट आता है, कोई ध्यान ही नहीं देता है उस चीज़ में। हमने काफ़ी समय से ध्यान दिया है पर कोई मानता नहीं था। अब मैं इसके ऊपर वीडियो बना दिया। देखिए मैंने उस साइड पे तार लगा दिए जिस साइड पे हमारे प्रॉब्लम थी, मतलब इसका सॉल्यूशन है। देखिए ट्रांजिस्टर यहाँ पे सब वगैरह ओके हैं, क्योंकि काफ़ी धूल लगी हुई है, ये ख़राब नहीं है, ठीक है। ये अब करना क्या है, देखिए यहाँ पे दोस्तों ऑडियो के लिए हमारे दो कैपेसिटर लगे होते हैं, एक लेफ़्ट वाला एक राइट वाला है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑडियो के मतलब जो मेन वॉल्यूम के जो वायर जाते हैं, अभी हम आपको दिखाता हूँ। देखिए कंडीशन देख लीजिए पहले एम्पलीफायर की, अभी तक इसमें कुछ नहीं हुआ है क्योंकि काफ़ी गंदा हो रहा है, तो शायद फर्स्ट टाइम खुला है। तो अब मैं आपको इसकी वो बताता हूँ, इसको ये जो होता है जब इस तरह की कंडीशन है, देखिए यहाँ पे एक साइड ये एक साइड ये, इस तरह से हाथ लगा के देखेंगे जौन सी साइड है इसकी, तो इस तरह से फुल साउंड आएगा। इस तरह से लगाने पे ये इधर की साइड का है, मतलब हमारी ये लेफ़्ट साइड का है। इस तरह से यहाँ पे इस वाले कैपेसिटर से, मतलब जो मेन वॉल्यूम से वायर जाते हैं, यहाँ पे इस कैपेसिटर पे आपको हमिंग मिलेगी, फुल नॉइस मिलेगी, 100% मिलेगी। अगर एक साइड में आ रही है एक साइड में नहीं आ रही, तो यहाँ पे फुल नॉइस मिलेगी अगर आपकी ट्रांजिस्टर ठीक है, ठीक है। अब दूसरी साइड पे चेक करेंगे, और दूसरी साइड पे ना चेक करके मैं आपको एक सिंपल तरीका बताता हूँ। मल्टीमीटर को लीजिए आप, मल्टीमीटर को एसी वोल्ट पे सेट करके रखिए, और जौन सी तरफ नहीं आ रही है उधर की तरफ दोनों प्रोब लगाइए। देखिए यहाँ पे माइनस ब्लैक, इसमें सीधा उल्टे का कोई हिसाब नहीं है, कोई से पे लगा दो, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ लगा दी। अब करना क्या है, जौन सी इसकी साइड है, जौन से वाली इसकी साइड है, उस पर आपको मतलब जहाँ से वॉल्यूम के जो वायर जाते हैं वहाँ पे आपको पेचकस लगाना है या कोई उंगली लगानी है। और याद है जब आपका और बाकी एम्पलीफायर से कनेक्ट, देखिए एम्पलीफायर से कनेक्ट ना हो आपका और बाकी एरिया, देखिए वोल्टेज हटाते ही उसमें कम हो जाती है। देखिए दोस्तों मैं लगा के रखता हूँ, 14.45 वोल्टेज आ रही हैं, देखिए 14.4 वोल्टेज आ रही हैं एसी की, अगर मैं लगा के रखता हूँ, जिससे हमारी वॉल्यूम के कनेक्शन जा रहे हैं, ठीक है, उस साइड पे। अब देखिए दूसरी साइड पे लगाते हैं, तो दूसरी साइड पे भी देखेंगे बराबर वोल्टेज आने चाहिए, तो दूसरी साइड पे लगाते हैं। इससे बहुत बढ़िया तरीका बता रहा हूँ, देखिए अब दूसरी साइड पे मैं लगाता हूँ तार, मतलब हाथ लगाता हूँ। देखिए दूसरे वाली साइड की ऑडियो वाली इन पे, जहाँ हमारी एम्पलीफायर की जो बोर्ड है वहाँ पे ऑडियो इन जो हो रही है, मतलब वॉल्यूम को जो तार जा रहे हैं दूसरी साइड पे। देखिए अब यहाँ टच करता हूँ, देखिए वो 14.9 वोल्ट। तो थोड़ा बहुत डिफरेंस हो जाता है पॉइंटों में, तो कोई दिक्कत नहीं। अगर जब वैसे डिफरेंस पड़ रहा है, किसी पे 13 आ रही है किसी पे 12 दे रहा है, वो गलत है। उस कंडीशन में ऑडियो बोर्ड की वोल्टेज कम में 12। देखिए मैं लगा रहा हूँ हटा रहा हूँ, तो प्रॉपर वोल्टेज वहाँ पे बन रही है, क्योंकि इसकी ऑडियो तो बिल्कुल ओके है। यहाँ पे बोर्ड का ये अगर ये फॉल्ट फाइंड करने का तरीका है, यहाँ पे जहाँ इसकी ऑडियो इन होती है वहाँ पे हाथ लगा के देखेंगे, तो मोनीटर में वोल्टेज बराबर बराबर मिलनी चाहिए दोनों तरफ, तो हमारा बोर्ड ओके है। तो इस कंडीशन में जो वॉल्यूम है और ये सेलेक्टर है आपको नया बदल देना है, और सेलेक्टर को ना बदल कर आप उसमें एक छोटा सा काम करना है, जो मैं अभी आपको बताता हूँ दोस्तों, जो कि बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट काम है। अब मॉडिफाई कार्ड आ रहे हैं, उसमें ये करना चाहिए आपको सभी को। मैं बताता हूँ क्या करना है। अभी मैं ज़रा कैमरा सेट करता हूँ। देखिए ये तरीका तो मैंने बता दिया बोर्ड को चेक करने का। बोर्ड का तो ये फॉल्ट है तो होता नहीं है दोस्तों। बोर्ड में अगर फॉल्ट होता है तो दोनों तरफ आपकी बहुत ही कम और बहुत ही ज़्यादा वोल्टेज आती है। तो देखिए दोनों तरफ मैंने दिखा दिया, 14.4 और एक तरफ 15 आ रही है, तो वो सही है, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब ऑडियो पे तार लग रही। तो यहाँ पे सेलेक्टर पे जो तार लगे तो होता क्या है, बीच वाली पिन पे तो होता है हमारे जो हमारे वॉल्यूम्स आते हैं, और जो बिल्कुल लास्ट में जो दो पिनें होती हैं वो हमारी ऑक्स की, मतलब जो आरसी सॉकेट से आते हैं दो, ठीक है। और जो सबसे फर्स्ट की दो पिनें होती हैं वो हमारी कार्ड से आती हैं। तो यानी कि 6 पिनें होती हैं तो आरसी सॉकेट के एक पिन में, मतलब एक सॉकेट में, ठीक है। उसमें कैसा होता क्या, अंदर की तरफ दबाते हैं तो पीछे की 4 टच हो जाती हैं, बाहर की तरफ दबाते हैं तो आगे की 4 टच हो जाती हैं। तो यानी कि पहले
वो काम करता है आगे का एरिया, फिर पीछे का एरिया। यानी कि अगर आप उसमें अंदर की तरफ दबा रहे हो तो ऑक्स वाली चल जाएगी पीछे की, और आप बाहर की तरफ उसे छोड़ दे रहे हो तो कार्ड की ऑडियो आ जाएगी। तो इस कंडीशन में करना क्या है, हमें उसकी सारी ऑडियो को डायरेक्ट कर देना है, मतलब एक तरफ की तीनों पिन और एक तरफ की तीनों पिन। अब आप कहोगे डायरेक्ट से कुछ प्रॉब्लम तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बेफिक्र रहिए, क्योंकि जब आप उसे अंदर की तरफ दबाओगे तो तुरंत कार्ड ऑफ हो जाएगा, दूसरे वाला सेलेक्टर जो है वो बाहर आ जाएगा। तो जिस कंडीशन में कार्ड ऑफ हो जाएगा तो हमारी ऑडियो प्रॉपर फुल मिलेगी, ऑक्स वाली, मतलब जो आरसी सॉकेट की है, ठीक है। और जब आप इसमें ऑडियो मतलब कार्ड से चलाना चाहोगे तो आप जैसे ही वहाँ पे वो दबाओगे यूएसबी के लिए, तो हमारी ऑक्स तो सीधी सी बात है उस टाइम पे ऑक्स नहीं चलाएगा कोई भी। जब आप कार्ड चलाओगे तो कार्ड की भी ऑडियो फुल आएगी, और इस तरह से आपकी आरसी सॉकेट की भी ऑडियो फुल आएगी। तो जो एक तरफ के लेफ़्ट तीनों, एक तरफ के राइट तीनों, आपको टच कर देना बिल्कुल, ठीक है। और जो इसमें बैलेंस का वॉल्यूम होगा उसको बिल्कुल हटा दीजिए, बिल्कुल ख़त्म कर दीजिए, बैलेंस के वॉल्यूम के तार काट दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे जो ये मेन वॉल्यूम है, इस मेन वॉल्यूम को भी नया बदल देना है, आरसी सॉकेट के और ऑक्स के, और जो मतलब जो ये हमारे इनपुट है, मतलब जो कार्ड से ऑडियो, इनके तीनों की ऑडियो डायरेक्ट कर देनी है, जैसे मैंने अभी की है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। मतलब जो ये हमारा सॉकेट जो है इसका मतलब ये क्या नाम है, सेलेक्टर सॉकेट जो है, सेलेक्टर सॉकेट के तो जो तीन एक तरफ की, तीन एक तरफ की, इन्हें तीनों को डायरेक्ट कर देना, मतलब ऑक्स की और आपकी आरसी सॉकेट की और कार्ड की ऑडियो बराबर कर देनी है, और जो हमारी मेन वॉल्यूम से जो इनपुट दे रहे हैं वो, ठीक है। ये चीज़ खास ध्यान रखनी है, और आप जब लगा दोगे तो खुद ही कहोगे कि हाँ सर जी बहुत मज़ा आ गया, बेहतरीन तरीके से होगा। तो दोस्तों इसका हम वॉल्यूम चेंज कर देते हैं, वॉल्यूम भी आपको इस कंडीशन में नया लगाना होगा। और एक चीज़ खास ध्यान रखें, जो बैलेंस का वॉल्यूम है उसको 100% आपको हटा देना है, उसका कोई कनेक्शन नहीं रखना है। तो दोस्तों हमने ये 2-3 काम करने हैं और एम्पलीफायर हमारा 100% ओके हो जाएगा। चाहे आप देख लेना, आप खुद प्रैक्टिकली करके, कमेंट निगेटिव मत करना, क्योंकि मैंने ये काफ़ी समय से करता रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है, ना होगी प्रॉब्लम, क्योंकि मैं काम ही वो करता हूँ और वही आपको बताता हूँ जो बिल्कुल जेन्युइन है। तो दोस्तों देखिए, अब मैं यहाँ पे आपको इसको चेक करके दिखाऊंगा सीधा कॉलम पे। पहले मैं ऐसे ही नॉर्मली आपको वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ। मतलब जब आपकी उस कंडीशन में आवाज़ मतलब बढ़ा रखी हो, और जो आपकी मोबाइल में जो लीड लगती है उस पर अगर हम टच करते हैं तो थोड़ी सी वोल्टेज बढ़ती है, तो वो आप बराबर बराबर देख सकते हो दोनों साइड में बढ़ रही है या नहीं। अगर उसमें नहीं आ रही आउटपुट में इस तरह से लगाने पे तो कोई बात नहीं, आप सीधा कॉलम लगा के चेक कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन 100% होगा ये काम करने पर। अगर आपको प्रॉब्लम लग रही है तो फिर भी आप नया सेलेक्टर डाल दीजिए, ठीक हो जाएगा। नहीं तो सेलेक्टर के ये 3 पिन, ये 3 ऑडियो डायरेक्ट कर दीजिए, 100% समाधान हो जाएगा आपका, जो मैंने बताया आपको। मतलब जो और सेलेक्टर है, जो बीच वाला पिन होता है, जो VCD ऑक्स वगैरह पे करने के लिए होता है, उसके तीनों पिन को एक साइड की और तीनों पिन की एक साइड की टच कर दीजिए। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक साइड जिस पे बिल्कुल सही आ रही थी, फिलहाल उस पर लगा के देखते हैं, पहले दोनों साइड चेक करके दिखाऊंगा। अब मैं ज़रा इसको मोबाइल में ही लगाता हूँ सीधा, और आवाज़ वगैरह कंट्रोल करके देखता हूँ बराबर आ रही है या नहीं। आपके सामने होगा जो भी होगा। देखिए दोस्तों, हमने आपका सॉन्ग प्ले किया और मैं यहाँ पर इसकी लीड को लगा देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, सॉन्ग प्ले होगा, अब आवाज़ भी कंट्रोल हो रही है, पहले आवाज़ भी कंट्रोल नहीं हो पा रही थी। देखिए डाउन, देखिए प्रॉपर तरीके से काम भी कर रहा है अच्छे से, आवाज़ मंदी भी हो रही है, तेज़ भी हो रही है, बढ़िया तरीके से। देखिए कितनी मंदी से मंदी भी हो रही है और तेज़ से तेज़ भी हो रही है, काफ़ी अच्छे से साउंड आ रहा है इसमें, बहुत बेहतरीन तरीके से। अब जौन सी साइड हमारी ख़राब थी उस पर लगा के देखते हैं। देखिए निगेटिव तो दोस्तों एक ही होता है दोनों का, उसे लगा रहने दीजिए, इस पॉजिटिव को चेंज कर दीजिए। देखिए हमने चेंज किया और मैं यहाँ पे आवाज़ देखिए बढ़ा रहा हूँ, देखिए फुल्ली आवाज़ आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, पूरी मंदी तेज़ भी हो रही है, कोई दिक्कत नहीं, बराबर साउंड आ रहा है। अब बराबर साउंड आ रहा है, कैसे चेक करके पता लगा होगा आपको, क्योंकि आवाज़ का पता नहीं लगेगा। अब मैं आपको देखिए तरीका बताता हूँ, जो मैंने शुरू में तरीका बताया था वही अब इसमें लास्ट में तरीका अपनाना है। करना क्या है, मल्टीमीटर को लीजिए, एक साइड पे लगाइए, कोई सी साइड पे, मतलब जिस पे गाना सही हो रहा हो उस पर गाना चेंज करना होगा। ये गाना गलत होगा, मतलब थोड़ा सा ये बंद नहीं होना चाहिए, रेगुलर सा चलता रहना चाहिए, ठीक है ना।
तो अभी देखिए जो एक साइड पे वोल्टेज मिलेगी अप डाउन, वही दूसरी साइड पे अप डाउन वोल्टेज मिलनी चाहिए। देखिए हम यहाँ पे देखिए 1.9 है कि 2 तक के आसपास जा रही है। ठीक, अब दूसरी साइड पे लगाता हूँ, देखिए 1.9 के आसपास जा रही है। देखिए बिल्कुल सही है, यानी कि बराबर साउंड आ रहा है, बिल्कुल प्रॉपर। देखिए अगर नहीं तो अप डाउन होता तो पहले साउंड नहीं था, मतलब यहाँ पे वोल्टेज अप डाउन की नहीं थी। देखिए 3 तक भी जा रही है। ठीक है, अब दूसरी साइड पे लगाता हूँ तो देखिए इस पे भी 3 तक जा रही है, तो हमारा साउंड बिल्कुल बराबर है, साउंड बिल्कुल क्लियर है, सब कुछ ओके है। तो दोस्तों इसी तरह से कर सकते हो। सेलेक्टर डायरेक्ट कर दीजिए और आपका नया वॉल्यूम डाल लीजिए, बैलेंस को बिल्कुल हटा दीजिए, नया लगा दीजिए। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपका हो जाएगा बिल्कुल ओके। आवाज़ वगैरह अब इसकी एम्पलीफायर की ओके हम कस्टमर को दे सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। आज के लिए इतना दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम दोस्तों।